जब सब निनाद मौन हुआ, तब शांति का स्वर जागा। न वीणा न नगाड़े बजे, बस हृदय में ईश्वर का रागा। प्राण रुके, जल ठहरा, अग्नि ने भी ध्यान लगाया। धरा और गगन ने संग कहा, अब सब कुछ एक हो गया। वायु चली जैसे मंत्रों का स्पर्श, नभ गूंजा करुण आलोक। हर तारा झुका प्रणाम में, हर कण हुआ संकल्प मुक्त। जहाँ था द्वंद्व वहाँ समभाव, जहाँ था राग वहाँ अनुग्रह। शिव के नयन से आंसू बहे, आनंद के न कि दुख के। मन का वन अब दीपित हुआ, अंतकरण निर्मल जैसे गंगा। माया का जाल स्वयं खुला, सत्य ने ओढ़ा नवल चोला। जो भय था वो अब शरण हुआ, जो क्रोध था वो दया बना। हर दुख अब मधुर कथा हुआ, हर घाव अब प्रार्थना बना। शांति नाद तू निष्कंप दीप, तू आत्मा की शीतल ज्वाला। तेरे आलोक में अंधकार भी वंदन करे, तेरे मौन में जग निहाल। तेरे स्वर से युग थमे, तेरे स्पंदन से काल रुके। तेरे श्वास में सृष्टि थिरके, तेरे ध्यान में जग सुलगे। ना कोई मृत्यु ना कोई जन्म, बस श्वासों में विश्राम है। ना कोई भेद ना कोई कर्म, बस चेतन का विराम है। हर दिशा में ओम गूंजे, हर हृदय में दया फूटे। अब ना वाणी ना विचार, बस प्रेम के सुर छूटे। तेरे चरणों में हर पाप गलता, तेरे नाद में हर राग थमता। तेरे आह्वान में तृष्णा बुझती, तेरे आलाप में मुक्ति बसती। जो तेरे पास आता है, वो स्वयं को पहचान पाता है। जो तुझ में लीन हो जाता है, वो काल से परे चला जाता है। देव झुके तेरे ध्यान में, ऋषि मौन तेरे गान में। नदियाँ रुकी पर्वत झुके, आकाश तेरे सम्मान में। तू ही वाणी तू ही मंत्र, तू ही वेदों का अर्थ। तेरे बिना सब शब्द अधूरे, तेरे संग ही परम सत्य। अब अग्नि ठंडी अब जल शांत, अब वायु भी ध्यान नभम। अब मन नहीं बस आत्मा है, नित मुक्त नित स्फूर्तिमान। तेरे प्रकाश से सृष्टि बहे, तेरे मौन से जीवन रहे। तू ही आश्रय तू ही धर्म, तू ही अंतर मन का गरिमामय कर्म।
हर श्वास में तेरा ध्यान जते, हर दृष्टि में तेरा दर्शन, हर ध्वनि में तेरा विस्तार, हर मौन में तेरा स्पंदन। अब समय रुका, युग ठहर गया, ब्रह्म स्वयं समाधि में गया, और उस समाधि में तू ही गूंजा। ओम शांति शांति शांति। हर आत्मा अब तुझ में सोई, हर चेतना तुझ में खोई, न सुख रहा ना दुख शेष, बस तेरा अद्वितीय परिवेश। तू न सागर न तट न लहर, तू स्वयं शांति का अमृत स्वर। तेरे स्पर्श से काल मिटा है, तेरे मौन से सृष्टि निखरा। अब कोई चाह न कोई डर, बस एक ही सच्चा उत्तर। तू ही नाद, तू ही शून्य, तू ही सत्य का मूल धन्य। हर कण में तू, हर मन में तू, हर श्वास में तेरा रूप। ओ शांति नाद, तेरी कृपा से ही जीव मुक्त स्वरूप। तेरे आलोक में आत्मा हसे, तेरे गान में ब्रह्म बसे, तेरे मौन में ईश्वर दिखे, तेरे स्वर में मुक्ति लिखे। अब ना आरंभ ना अंत शेष, बस तू ही तू